क्या आप यकीन करेंगे अगर मैं कहूं कि स्पेस में एक ऐसा ग्रह मौजूद है जो रुई जैसा हल्का है? जी हाँ, एक ऐसा प्लेनेट जिसे अगर आप हाथ में पकड़ सकें तो वो किसी बुढ़िया के बाल जैसा महसूस होगा। मिलिए WASP 107b से। यह ग्रह देखने में हमारे बृहस्पति जितना विशाल है, लेकिन इसका वजन पृथ्वी से भी कई गुना कम। यह इतना अजीब है कि वैज्ञानिकों ने इसे सुपर पफ नाम दिया है। इसे ऐसे समझिए, यह ग्रह ठोस पत्थरों से नहीं बना, बल्कि यह किसी पॉपकॉर्न की तरह फूला हुआ है। इसकी डेंसिटी इतनी कम है कि अगर हम स्पेस में एक बहुत बड़ा पानी का स्विमिंग पूल बना दें तो यह विशाल ग्रह उसमें डूबेगा नहीं, बल्कि किसी प्लास्टिक की गेंद की तरह तैरता रहेगा। लेकिन यहाँ लैंड करने की गलती मत करना, क्योंकि यहाँ पैर रखने के लिए जमीन है ही नहीं। इसका वायुमंडल इतना हल्का और बिखरा हुआ है कि अगर आप यहाँ उतरे तो आप रुकेंगे नहीं, बल्कि सीधे इसके आर पार निकल जाएंगे, जैसे आप किसी बादल के बीच से गिर रहे हो। WASP 107b सबूत है कि हमारा ब्रह्मांड सिर्फ डरावना ही नहीं, कभी कभी बहुत हल्का फुल्का भी हो सकता है। अगर आपको भी सौर मंडल और प्लेनेट में इंटरेस्ट है तो हमें फॉलो करना मत भूलिए।